राम मंदिर आंदोलन के समय 1990 को अयोध्या नगरी का एक वो स्थान, एक जो स्थल जिसे जलियांवाला बाग कांड बना दिया गया था, जलियांवाले बाग कांड की तरह ही यहाँ पर स्थिति थी। हम सब मौजूद हैं कोठारी बंधु के उस मकान के पास जहाँ पर कोठारी बंधु थे और उन्हें खींचकर गोली मारी गई थी। उस स्थान पर आप सब देख सकते हैं कि वहां पर हैं। यहीं पर इसी के बगल में शहीद गली है, शहीद गली जाती है। आप शहीद गली देखेंगे, ये मार्ग है और इस मार्ग से ही कार सेवक राम भक्त जा रहे थे। दूसरी जगह पर दूसरा स्थान वो कुआं है जिस कुएं को जलियांवाले बाग कांड की तरह स्थिति कर दी गई थी। यानी ये पेड़ है, जो वृक्ष है, वो गवाह है। यहाँ पर राम भक्त कार सेवक 1990 में 2 नवंबर को इसी पेड़ पर लटक जाते थे, इसी पेड़ पर बैठ गए थे। कुछ जब गोलियां चली थी, जब उन्हें पुलिस ने दौड़ा लिया था, तो तमाम इस पेड़ के ऊपर तक आ गए थे। तमाम ये डालियों को पकड़े हुए थे, लटके हुए थे और तमाम ऐसे कार सेवक थे। जब पुलिस की बर्बरता बहुत ज्यादा हुई तो फिर तमाम कार सेवक इस कुएं में समा गए और बहुत सारे कार सेवकों को निकाला गया। ऐसा बताया जाता है कि इस कुएं से एक लाश भी बाद में निकली जो एकदम दुर्गंध दे रही थी। बाद में लोगों को पता चला कि इस कुएं में भी कार सेवक राम भक्त समा गए थे और उन्हें फिर जो है तमाम कार सेवकों को, चूंकि शक्ति थी, तमाम कार सेवकों को निकाल कर जो है जब उनकी मृत्यु हुई तो फिर जो है उन्हें ट्रकों से और तमाम गाड़ियों से भरकर उन्हें जो है भेज दिया गया, यानी जो है सरयू जी में डाल दिया। तो जनरल डायर की तरह वो स्थिति उत्पन्न कर दी गई थी जब यहाँ पर कार सेवक आए थे और कार सेवक फिर इस कुएं में समा गए थे। बहुत सारे जो पुराने जो कार सेवक राम भक्त आए, जो इस जगह के, स्थान के और इस पूरे 1990 के माहौल के गवाह हैं, वो बताते हैं कि यहाँ पर इस कुएं में कई ऐसे कार सेवक राम भक्त थे जो इसमें समा गए थे और फिर जो है वो मौत की नींद सो गए थे। कितने बड़े थे? मेरी उम्र करीब 11-12 साल थी उस समय। अच्छा, तो उस समय का मंजर कैसा था? किस तरह से, मतलब आप दहशत में आ गए होंगे, अचानक फोर्स पुलिस पूरी आई होगी। हाँ, ये बात तो है। ये कभी ऐसा देखा नहीं था, सुना नहीं था। अचानक ये सारी चीजें शुरू हो गई जी। आंसू गैस के गोले, लाठीचार्ज जी, गोलियों की आवाजें आने लगी जी जी। बस मम्मी के पीछे पीछे घूम रहे थे भाई को लेके। फिर मम्मी ने मुझे, भाई मेरा रो रहा था, मम्मी ने बोला लेके जाओ जी इसको। तो मम्मी को छोड़ के कैसे आते, तो जाके मैंने उसको बेड के नीचे छुपा दिया। बेड के नीचे? हाँ, ताकि उसको आंसू गैस के गोले की जो गैस है ना उसकी आंखों में ना लगे, क्योंकि बहुत रो रहा था। फिर दहशत से वो सो गया। फिर मैं भाग के मम्मी के पास आई। फिर लगातार गोलियां चल रही थी। भैया उस समय कितने बड़े थे जी? भैया उस समय कितने साल के थे? उस समय मुश्किल से उसकी उम्र रही होगी 3-3.5 साल। जी जी जी। अच्छा, कोठारी बंधु जब निकाले गए दोनों भाई जो शहीद हुए, तो उस समय आप कहाँ पर थे? उस समय मैं वहीं थी। हम लोग ऊपर आ गए थे जी। मम्मी, क्योंकि मम्मी वो बेहोश हो गई थी, तो मम्मी को लेकर के सब लोग ऊपर आ गए थे, तो हम ऊपर आ गए थे जी। लेकिन वो लोग अंदर ही थे जी। फिर हमारे घर में एक दूसरा वाला गेट है, वहां से एक भाई को निकाला और वहां मार दिया। दूसरा बचाने के लिए गया, उसको भी तुरंत वहीं मार दिया। ओहो, तो उस समय पूरी तरह से कार से वो चारों तरफ, मतलब शहीद पथ पर जो है वो पड़े हुए थे, बिछे हुए थे। बिल्कुल बिल्कुल। एक के ऊपर लाशें पड़ी थी, गाड़ी जा रही थी, उसमें लाशें भरी जा रही थी जी। पानी खून धोने के लिए गाड़ी आई थी, वो जो आग निशान मिटाने के लिए। हाँ हाँ, फायर ब्रिगेड। हाँ, वो नहीं आई थी, वो आया था जो पानी वाला टैंकर होता है जी। हाँ, वो उससे धोया जा रहा था जी। तब तक पत्रकार मतलब आने के लिए जिद करने लगे थे, क्योंकि खिड़कियों से ही हम देख रहे थे और हम लोग ऊपर बंद थे जी। फिर उन लोगों ने दरवाजा खुलवाया, फिर हम लोग नीचे आए जी। तो नीचे के जो हालात थे वो तो देखने लायक नहीं थे, बहुत ही भयावह दृश्य था जी जी जी। ऐसा लग नहीं रहा था कि मतलब अपना देश, अपना भारत, और जहाँ पर हम लोग अभी तक वो खौफ आज भी है जी कि अगर कोई जय श्री राम बोलता है तो
जी, तब भी आवाज में समर्थन करते हैं अगर हम पब्लिकली खड़े हैं कहीं तो। जी जी। आज ये अपने विद्यालय में भी ये फील करती हूँ कि अगर मुस्लिम से है खड़े तो अगर कोई जय श्री राम बोलता है तो ऐसा नहीं अंदर से इच्छा होती है हाँ सपोर्ट करें, जी, लेकिन ऊपर से डर लगता है। जी जी जी। तो अब अभी भी माहौल मतलब वैसा है? तो है ही, अयोध्या में नहीं है। हाँ हाँ, लेकिन हर पूरे भारत की अगर हम बात तमाम करते जगहों हैं पर तो पूरे भारत में ये स्थिति नहीं है। जी जी जी। हाँ हाँ, कुछ जगहों पर ऐसा हम है। कहीं ना कहीं अपने ही देश में जी जी महसूस करते हैं कि हाँ सुरक्षित नहीं है। जी जी जी। लेकिन अब जैसा इतना बड़ा संघर्ष था, सब आंखों के देखा हुआ वो मंजर, लेकिन अब थोड़ा सा सुकून, थोड़ा सा वो शांति मिलती। 22 जनवरी बहुत सुकून आया है जी, बहुत अच्छा लगा है। और योगी और मोदी को जी तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूंगी। जी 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 जी। बहुत खुशी की बात है, गर्व होता है कि मेरी जन्मभूमि जी अयोध्या है। जी जी। इस समय कहाँ पर हैं आप? इस समय मैं कर्नाटका में हूँ, बेलगावी। अच्छा अच्छा, तो अपनी अयोध्या बहुत याद आती होगी। बिल्कुल याद आती है। जी टीवी पे देखती रहती हूँ तो आंखें भर आती हैं। जी जी। मन करता है आने का, लेकिन कुछ व्यवस्था है तो नहीं आ पा रही हूँ। और जैसे ही छुट्टियाँ शुरू होंगी तुरंत आऊंगी। जी जी। पल पल अयोध्या बदल रही है, सज रही है, संवर रही है, और मोदी जी, योगी जी ने बहुत बड़ा परिवर्तन किया है। बहुत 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 बहुत। जी। तो देखिए, कर्नाटक से भी हैं दीदी, और चूंकि माता जी की बेटी हैं, सारा कुछ 11 वर्ष की उम्र में उन्होंने अपनी आंखों से देखा था, और वो भी उस पल को बार बार याद करते हुए द्रवित हो जाती हैं, आंखें जो है भाव से भर जाती है। बस सुखद एंकर भी रही हैं। अच्छा, आकाशवाणी की एंकर भी आप रही हैं, तो वो शब्द जो है, वो शब्द आपके एकदम बंधे हुए आते हैं और भाव के सागर में लिपटे हुए रहते हैं। लेकिन सुखद ही है कि भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा। उन तमाम जो है राम भक्तों को बहुत बहुत वंदन, बहुत बहुत नमन। जय श्री राम। जी, जय श्री राम। ये मकान आप देख रहे हैं, ठीक है, ये मंदिर आप देख रहे हैं, इस मंदिर के ऊपर शिखर पर हम आए हैं। यहीं से पुलिसकर्मी चढ़े थे, और चढ़ने के बाद यहाँ से सीढ़ियों से उतरे यहाँ, और उतरने के बाद यहाँ पर सीढ़ियां लगाई, नसैनी लगाई, और इन सीढ़ियों के माध्यम से यहाँ सीढ़ियां लगाकर वो उतर गए मंदिर परिसर में। और मंदिर परिसर में जो बरामदा है, जो कमरे हैं, जो ठाकुर जी का भवन है, राघव जी का भवन है, वो राघव जी के भवन में जहाँ जहाँ पर भी कार सेवक बैठे थे उन्हें खींच खींच कर ला रहे थे और उन्हें गोली मार रहे थे। यानी यहीं से कोठारी बंधु जो है आगे वाले कमरे में, इसी कोठारी बंधु जो है आगे वाले कमरे में भी थे, और वो जंगले से निकले थे, वहां उन्हें कोठारी बंधुओं को भी गोली मार दी गई थी। तो ये वो स्थान है, वो स्थल है, वो भवन है, वो मंदिर है जहां पर कोठारी बंधु समेत बहुत सारे कार सेवक रुके थे, और पुलिसकर्मी इन्हीं छतों से उतर उतर कर आ रहे थे। कोई किसी तरह के साधन लगाकर, कोई सीढ़ियों से आ रहा था कोई पुलिसकर्मी, तो कुछ रस्से से आ रहे थे। जैसे भी उन्हें साधन मिल पा रहा था, बस उन्हें ये था कि उन्हें किसी भी तरह से कार सेवकों पर गोलियां बरसानी है, उन्हें मारना है, उन्हें जो है अब ऐसा सबक सिखाना है। उस समय की सरकार ने ये सोच लिया था, मनसा बना लिया था कि बस हमें सबक सिखाना है। तभी उन्होंने अंग्रेजों की तरह अत्याचार किया, तभी उन्होंने मुगलों की तरह अत्याचार किया, तभी उन्होंने जनरल डायर की तरह अत्याचार किया। ये एकदम जनरल डायर की तरह अत्याचार था, क्योंकि जैसा यहाँ के लोग, स्थानीय लोग बता रहे हैं कि लकड़ियों में जो है कीलें लगी होती थी और खींच कर मारा जाता था, और वो मांस लेकर निकाल लेता था कार सेवकों का। जैसे वो बता रहे हैं अलग अलग तरह के हथियार थे, उससे मारा जाता था। तो इसलिए ये पता है कि एकदम वो जनरल डायर की तरह थे। साथ ही एक बात और भी आप ये जान लीजिए कि ये क्रूरता इतनी विभत्सी, इतनी खतरनाक थी, इतनी क्रूर थी कि उसकी कोई इंतहा नहीं। अगर राम सेवकों को, अगर राम भक्तों को, अगर कार सेवकों को उस समय 1990 की तत्कालीन सरकार यहां से निकालना चाहती, तो आंसू गैस के गोले के साथ लाठियां बरसाकर, उनके पांव पर गोली बरसाकर, कुछ भी करके वो कर सकते थे। लेकिन जिस तरह से खींच खींच कर उनके शरीर पर, उनके शरीर पे, दिमाग पर, उनके सीने पर गोलियां बरसाई जा रही थी, तो इससे साफ पता चलता है कि सरकार ने पूरी क्रूरता की सारी हदें
पार कर दी थी। पूरी क्रूरता जितनी हो सकती है, जहां तक हो सकती वहां तक, क्योंकि यहां पर भर भर कर ट्रकों से लाद कर गलियों से, अवध नगरी की गलियों से कार सेवकों को लाकर सरयू नदी में फेंका गया था। आज भी बहुत सारे इस मंदिर में आने वाले जो लोग हैं, राम भक्त हैं, उनके परिवार के गवाह बताते हैं, वो लोग बताते हैं कि कैसे कितने सारे राम भक्त यहाँ पर बिछे हुए थे, कितने सारे राम भक्त बलिदान हुए थे। तो पूरी तरह से उस समय की सरकार ने ये ठान लिया था कि हम राम भक्त नहीं हैं। पूरी तरह से उस समय की सरकार ने ये कह दिया था कि हम राम के अनुयायी नहीं हो सकते, हम राम के अनुगामी नहीं हो सकते, और इसीलिए उन्होंने क्रूरता से गोलियों का शिकार बनाया कार सेवकों को। तो तारीख कभी भूलेगी नहीं, ये दीवारें कभी भूलेंगी नहीं, अवध नगरी की गलियां कभी नहीं भूलेंगी, अवध नगरी की आबो हवा कभी नहीं भूलेगा, अवध नगरी की वो सरयू मैया कभी नहीं भूलेंगी जिसमें रक्त बहा था कार सेवकों का, जिस सरयू मैया में बहा दिया गया था कार सेवकों को। तो ये सारी चीजें इतिहास में दर्ज हो गई हैं, और उस समय की जो सरकार रही है उसकी आत्मा चीख चीख कर पुकार करेगी कि कितना बड़ा अपराध कार सेवकों के साथ किया।